अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आप जानते हैं इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का मुबारक सर जब सर तन से जुदा हो गया इमाम हुसैन का, तो उसके बाद जब वो कूफ़ी लोग इमाम हुसैन के सर को नेज़े पे बुलंद करके ले जा रहे थे, गली और कूचों में घुमा रहे थे, उस वक्त इमाम हुसैन का मुबारक सर जो है वो कितनी बार बोला था। यानी इमाम हुसैन के उस कटे हुए सर के जो लब थे, यानी इमाम हुसैन के मुंह से, इमाम हुसैन के उस सर से कितनी बार आवाज़ आई और कितनी बार लोगों ने इमाम हुसैन की आवाज़ को सुना उस वक्त, जबकि इमाम हुसैन का धड़ अलग था और सर जो है वो नेज़े के ऊपर कूफ़ी लोग गली और कूचे में घुमा रहे थे। अगर आप नहीं जानते तो जान लीजिए कि इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का मुबारक सर 2 मरतबा बोला। एक सहाबी हैं ज़ैद बिन अरकम रदियल्लाहु ताला अन्हु, वो फरमाते हैं कि मैं अपने घर की खिड़की के करीब बैठा हुआ था और कूफ़ी लोग जब गली कूचों में इमाम हुसैन का मुबारक सर घुमा रहे थे, तो उस वक्त इमाम हुसैन के सर से आवाज़ आई और मैंने ख़ुद सुना। और उसके बाद में इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में एक रिवायत में आता है कि इमाम हुसैन का सर एक जगह पर रखा गया, तो वहाँ पर भी जो है इमाम हुसैन के मुबारक सर से आवाज़ आ रही थी, यानी लब हिल रहे थे। लोग कहते हैं कि हमने जब कान लगाकर सुना तो इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के मुबारक होठों से आवाज़ आ रही थी। और वो आवाज़ क्या थी? मेरा हुसैन इरशाद फरमाता है सर को जुदा कर दिया गया। और उसके बाद भी इमाम हुसैन फरमाते हैं फ़ला तहसबन्नल्लाह गाफ़िलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून। ये आयत पाक इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के मुबारक मुँह से जो है सर जुदा होने के बाद भी जारी थी। और जबकि कुरान पाक में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, जो लोग अल्लाह के लिए जिहाद करते हैं, अल्लाह के दीन के लिए जिहाद करते हैं, अल्लाह की राह में जो लोग शहीद हो जाते हैं, तो वो लोग मरते नहीं हैं, वो लोग ज़िंदा रहता हैं, वो लोग ज़िंदा रहते हैं। और हमें उनकी ज़िंदगी का शऊर ही नहीं है कि वो कैसे ज़िंदा रहते हैं। हमारे नज़दीक तो रूह निकल गई, वो फौत हो गए। लेकिन अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जो लोग दीन के लिए जिहाद करते हैं और दीन के लिए अपनी जानों को कुर्बान करते हैं, अल्लाह की राह में जानों को लुटाते हैं, तो फिर वो लोग ज़िंदा रहते हैं। उनको उनकी ज़िंदगी जो है हमारी समझ में नहीं आती है।